अच्छा स्वामी जी, आजकल जिधर भी सुनो हर तीसरे चौथे शख्स को सुनाई दे रहा है कि वायरल हो गया है। अच्छा, इस वायरल में खांसी भी लोगों को बहुत परेशान कर रही है और ये खांसी 2-4 दिनों में नहीं जा रही है, 10 से 15 दिन ले रही लोगों में ठीक होने में। तो एक तो ये कि इसकी क्या वजह है और इस जिद्दी खांसी से बचने का उपाय क्या क्या है, और ये क्या अस्थमैटिक होने की तरफ भी कुछ इसमें इशारा रहता है, उससे भी बचना है? ही बीमारी है मेरे भाई। जब आपका रेस्पिरेटरी ट्रैक, जो हमारे फेफड़े की कोशिकाएं ना उसको अल्वोलाइज बोलते हैं, ब्रेन की कोशिकाओं को न्यूरॉन्स बोलते हैं, किडनी की कोशिकाओं को नेफ्रॉन्स बोलते हैं। तो ये जब अंदर से कमजोर हो जाती है किडनी, तो वो खराब चीजों को अंदर इकट्ठा कर लेती है। जब अंदर से फेफड़े के अल्वोलाइज कमजोर हो जाते हैं तो जो गंदगी है वो बाहर नहीं निकाल पाती, अंदर ही रहती है। फिर ऐसे ही अलग अलग जगह जब कमजोरी आती है तो विकार इकट्ठे हो जाते हैं, तो फेफड़े कमजोर हो जाते हैं, उसी से खांसी होती है। वो रेस्पिरेटरी ट्रैक यहीं से शुरू हो जाता है, गले से ही। गले में दिक्कत आई तो खांसी भी, अंदर आए तो बलगम हुआ, फिर फेफड़े सिकुड़ने लगते हैं। आम आदमी के 25% ही फेफड़े काम करते हैं। ये तो हमारे जैसे योग करने वालों के 80-90% काम करते हैं, क्योंकि धरती ने हमारे साथ भी, धरती पर कुछ बुरे लोगों ने इतना पोल्यूशन फैला रखा है। वो इंडस्ट्रियल धुआं है, वह व्हीकल्स का धुआं है, बीड़ी सिगरेट वाले भी धुआं छोड़ते ही रहते, मानते कहाँ हैं। तो कुछ पड़ोसी इतने मेहरबान हैं, वो इतना पोल्यूशन फैलाते हैं, वो सब भी हमारे फेफड़ों पर भी असर करता है। लेकिन जो योग करेगा, और ये कंठामृत इसके लिए ज़बरदस्त है खांसी के लिए। कंठामृत, लवंगादि, खजरादि, ये परंपरागत औषधियाँ हैं। और घर में लौंग, काली मिर्च, मिश्री, मुलेठी, ये सब इसलिए मैंने आज सामने रखी हुई। इनको चूस लो, अदरक का थोड़ा टुकड़ा डाल के मुंह में चूस लो। ये जो है आज हमने जो बताया है, काकड़ा सिंगी, इसका भी छोटा टुकड़ा या दालचीनी का टुकड़ा। और एक बात मैंने कई बार बताई, फिर से दोहरा देता हूँ। 100 ग्राम बादाम, 100 ग्राम बादाम, 50 ग्राम मिश्री, 20-25 ग्राम काली मिर्च, इनका पाउडर बना करके रख लेते हैं। 100 ग्राम बादाम, 20-25 ग्राम काली मिर्च, 50 ग्राम मिश्री, और इसको 1 चम्मच खिला देते हैं। कितना ही कफ, कोल्ड, सर्दी, जुकाम, बुखार, ये खांसी हो, एकदम ठीक हो जाती है। वैसे मुलेठी, काली मिर्च, हल्दी, अदरक, दालचीनी, ये घरेलू चीज़ें हैं जो मुंह में चूसने से खांसी ठीक हो जाती है। हमने कल परसों भी बताया था, हल्दी, अदरक, तुलसी, हल्दी, अदरक, तुलसी, अब तो गिलोय भी कुछ लोगों ने घर में लगा लिया। हल्दी, अदरक, तुलसी, गिलोय, इनको कूट के रस निकाल लो थोड़ा इसमें, और फिर गर्म कर लो थोड़ा। उसको गुनगुने में थोड़ा शहद मिला करके धीरे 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 उसको थोड़ा पी लो। कफ, कोल्ड, खांसी एकदम से ठीक हो जाती है। बस खट्टी चीज़ें नहीं खाना, इसका ध्यान रखना है। और मैं इसका लाइव एग्जाम्पल हूँ आपके सामने। भगवान की कृपा से आज तक एक बार भी इसके लपेटे चपेटे में नहीं आया। कभी थोड़ी बहुत हुई भी तो तुरंत कंठामृत मुंह में डाल ये तो स्वामी जी देखिए अपने आप में शोध का विषय है। तो ये भुजंगासन ज़्यादा करें, इस पर साइंटिस्ट रिसर्च करेंगे कि आपको आखिर क्यों नहीं हुआ और कैसे नहीं हुआ, और इतना ज़बरदस्त सिस्टम आपने कैसे अपना बना रखा। लेकिन स्वामी जी देखिए, मौसम भी बड़ा ज़बरदस्त हो रखा। आप भी आज इंडोर कर रहे हैं योगाभ्यास, और यहाँ दिल्ली एनसीआर ही क्यों, पूरे उत्तर भारत का मौसम इस वक्त बहुत सुहाना है। बरसात हो रही है। हाँ, लेकिन स्वामी जी ये मौसम सुहाना सबके लिए नहीं है। वो लोग जिनको अस्थमा की दिक्कत है उनके लिए मौसम बड़ा ख़तरनाक है। और कहा तो ये जाता है कि जब तक दम तब तक दमा, क्योर ही नहीं हो सकता ये अस्थमा की जो बीमारी है। तो क्या वाकई अस्थमा की बीमारी ख़त्म नहीं होती है? क्या हमेशा अस्थमैटिक लोगों को अपने साथ इन्हेलर का बोझ लेकर घूमना पड़ेगा, या कोई रास्ता है? इनहेलर में तो मेरे भाई हुसैन जी स्टीरॉयड देते हैं। वो इनहेलर थोड़े दिनों में आपकी आंखों को ले बैठते हैं, वो पेनक्रियाज को ले बैठते हैं, डायबिटीज़ की सौगात मिलती है आपको, आपकी हड्डियां खराब हो जाती है, पूरा शरीर में मोटापा हो जाता है, इम्यूनिटी लो हो जाती है स्टीरॉयड के प्रयोग से। और ये जितने भी आजकल कर रहे हैं, ये तो बड़ा अच्छा वाला इनहेलर है। जितना अच्छे वाला बोला जा रहा है उतना ही उसमें ज़्यादा स्टीरॉयड है। हमने स्टीरॉयड की कंपेरेटिव, ये जो स्वासारी वटी, स्वासारी गोल्ड, ब्रोनकोम मैं बता रहा हूँ,
एक हमने ट्रायल किया ना, एनिमल ट्रायल, चूहों को कुछ को हमने स्टीराइड दिया और कुछ को हमने स्वासारी बटी, स्वासारी पाउडर, स्वासारी गोल्ड दे करके देखा, ब्रोनकोम देखा, सबके ऊपर ये पिछले 5 वर्षों के रिसर्च का निष्कर्ष बता रहा हूँ, स्टीराइड से ज़्यादा इनका असर है। तो चाहे आप खाली पेट स्वासारी बटी ले लीजिए, स्वासारी गोल्ड ले लीजिए, खाने के बाद ब्रोनकोम ले लीजिए, और 2 से लेकर के 4 गोली तक दे देते हैं। और मैंने कहा थोड़े दिनों तक खजूर कल्प हम करवा देते हैं। डायबिटीज वालों को 1-2 से ज़्यादा खजूर नहीं देते, उनको चना, पपीता, थोड़ा अनार भी ऐसे ही 25-50 ग्राम ही देते, ज़्यादा नहीं देते, और इससे पूरे ठीक हो जाते हैं। बाकी ये जो आसन अभी हम बता रहे हैं, ये सारे के सारे फेफड़े को स्वस्थ बनाने के लिए ये पूरा का पूरा योगाभ्यास का क्रम है। तो ताड़ासन, तिर्यक ताड़ासन, अर्ध चक्रासन, उष्ट्रासन, अर्ध उष्ट्रासन से लेकर के और ये मर्कटासन से तो बंद और गोमुखासन तक, ये पूरा जो क्रम है, इसमें से 5-7 आसन कर लें और प्राणायाम कर लें। और स्टीराइड से छूटना चाहते हैं, वैसे इंस्टेंट राहत देने के लिए हमने नेचुरल स्टीराइड भी बना दिया है, इसी से ही, स्वासारी से, ब्रोनकोम से ही। बस अभी एक दिन विधिवत इंडिया टीवी पर लॉन्च कर देंगे उसको, अभी बना तो दिया है हमने। और सबसे अच्छा तो मैंने कहा ना, लंबा श्वास लेना सीखें। लंबा श्वास ले लिया, उसी से ही पूरे अंदर की फेफड़े की सूजन खत्म हो जाती है। बस ठंडी चीज़ें, चिकनी चीज़ें, इनसे बचना। और थोड़ी हवाएं अभी चल रही हैं, तो इसमें थोड़ा सा मास्क लगा लिया करें, थोड़े कपड़ों का ध्यान रखें। ये तो अभी ये आपने सच कहा, ऐसा तो मैंने भी पिछले कई वर्षों में याद नहीं, या तो सावन में कभी कभी ऐसा होता था, या नवंबर में और फरवरी में ऐसा मौसम होता था जो आज हो रखा है। लेकिन ये सच में अस्थमा और आर्थराइटिस वालों के लिए बड़ा खतरनाक होता है। इसमें कफ बढ़ जाता है और वात बढ़ जाता है। अच्छा स्वामी जी, देखिए ये जो कूल वाला मौसम है ना, ये भी कितने दिनों का मेहमान है। बस कुछ दिनों के बाद फिर वही गर्मी चिलचिलाती हुई, लू के थपेड़े, है ना, धूल भरी आंधियाँ और गर्म हवा में उड़ने वाली धूल, ये सारी चीज़ें भी स्वामी जी अस्थमा के जो पेशेंट्स उनको बहुत परेशान करती हैं। तो जो लू वाला मौसम जो आने वाला, उसमें क्या क्या सावधानी बरतनी है? तो देखो, ये थपेड़े ऐसे ही पड़ते रहेंगे। संघर्षों, चुनौतियों के बीच में, आंधी तूफान के बीच में ही ज़िंदगी को जीना है। ज़िंदगी संग्राम है, जीना इसे पड़ेगा, लड़ना इसे पड़ेगा, और जो लड़ नहीं सकेगा वो जिंदा नहीं बचेगा। एक तो गोमुखासन ऐसे कर लें, और शेष कुछ भी ना कर पाए तो खाली ये हमने 2 अभ्यास बताए थे, एक तो ये, दूसरा ऐसे, इसको कर लें। फिर जो कर सकें बैठे बैठे ऐसे कर लें, जो ऐसे भी ना कर सकें ऐसे कर लें, जो ऐसे भी ना कर सकें तो अपना लंबे श्वास भरें, जो बैठ भी ना सके लेटे लेटे ही ऐसे। सभी प्रकार की प्रतिकूलताओं के बीच में हमें योग से रास्ता मिलेगा, रास्ता खुलेगा। सारे रोग, सारे जीवन के संकट कटेंगे। और प्राणायाम कभी नहीं छोड़ना, सबसे बड़ी भूमिका है। कफ, कोल्ड, अस्थमा, दमा, सार्कोडाइसिस, लंग फाइब्रोसिस, एक इसकी लंबी श्रृंखला, एक एक बीमारी की एक फैमिली होती है। अस्थमा माने एक कहने को एक नाम है, दमा, लेकिन इसमें अंदर सूजन आ जाए तो ब्रोंकाइटिस, फिर अंदर शरीर में गठाने जैसी हो जाती है, जो है बहुत कफ की लेयर एक ऐसे लपेट देती है रिबन की तरह ना, प्लास्टिक की ट्यूब की तरह फेफड़े को चारों तरफ से। लंग फाइब्रोसिस, सार्कोडाइसिस, अंदर से फेफड़े लोथड़े की तरह हो जाते हैं। फिर बोलते हैं इसका तो लंग ही चेंज करना पड़ेगा। नहीं, आराम आराम से भस्त्रिका करें। 10 से 20 मिनट तक करवाते हैं मेरे भाई हम, और जिनके 80-90% तक फेफड़े खराब हो गए थे,
कफ, कोल्ड, श्वास, दमा, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, लंग फाइब्रोसिस, सार्कोडाइसिस से उनको हमने ठीक किया। 10 से 20 मिनट भस्त्रिका, आधा घंटे तक कपालभाति ऐसे ही, और आधा 1 घंटे तक अनुलोम विलोम करा करके जो मरणासन रोगी थे, जो ऑक्सीजन पर डिपेंडेंट थे, उनकी ऑक्सीजन हमने छुड़ाई है हुसैन भाई। इतना ज़बरदस्त है ये भस्त्रिका, कपालभाति, अनुलोम विलोम प्राणायाम। और किसी का अंदर से गला बार बार खराब होता है, गले की इम्यूनिटी कमज़ोर होती है, तो इम्यूनोग्रिड तो सभी में लाभ करती है। इसमें ये ब्रोंकोम हम चुसवा देते हैं। सामान्य खांसी तो कंठामृत से दूर हो जाती है। कंठामृत, लवंग आदि, खजरादि, हल्दी और अदरक, काली मिर्च, इनको चूसने से, लौंग आदि को। लेकिन जब ज़्यादा खांसी हो जाती है इसको चुसवाते और उज्जाई भी करवाते हैं, वो भी ज़रूरी है। श्वास को ऐसे भरना आवाज़ के साथ, फिर होल्ड करके रखना 10-20 सेकेंड। स्वामी जी, एक और विषय शामिल कर लेते हैं। और दाएं को बंद करके बाएं से छोड़ना, जरूर जरूर। और ये पॉइंट दबाना गले के लिए, थायराइड के लिए, और ये लंग के लिए, ये गले के लिए, ये लंग के लिए। जी मेरी बहन। इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूज़ गूगल प्ले स्टोर या ऐप स्टोर पर।